आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल जीके वाली क्लास में, जिसमें हम आज देखेंगे जो एनटीपीसी सीबीटी 2 के बाद जो स्किल टेस्ट होने वाली है वो किस किस लेवल के लिए क्या क्या होने वाली है। जो इस चैनल पे नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को दबा दें, ताकि जो हम हर दिन जो वीडियो डाल जाती है उसे आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि हमें पता है कि सीबेट और टाइपिंग टेस्ट जो होने वाली है वो अलग अलग लेवल में होने वाली है। तो सीबेट होने वाली है वो लेवल 4 और लेवल 6 के लिए होने वाली है, और जो टाइपिंग टेस्ट होने वाली है वो लेवल 2 और 5 के लिए होने वाली है। तो इसके लिए जो हमें तैयारी करनी है वो हम लोग कर ही रहे हैं, और साथ ही जो इसके साथ जो विशेष जानकारी होती है वो मैं आपको देना चाहूँगा। तो ये जो सेंट्रलाइज जो एम्प्लॉयमेंट नोटिस दिया गया था उसमें हम सब ने देखा था कि जो अलग अलग लेवल के जो टाइपिंग टेस्ट होने वाले थे वो लेवल होने वाले थे। लेवल 2 में जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की, अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट की और जूनियर टाइम कीपर की होने वाली थी। वो ये जो है यहाँ पर स्किल टेस्ट होने वाली थी जो कि होगी। और साथ ही देखेंगे कि जो लेवल जो 4 होने वाली है उसके लिए जो ट्रैफिक असिस्टेंट है उसका कंप्यूटर एप्टीट्यूड टेस्ट होगा। और साथ ही देखेंगे हम कि जो लेवल 5 में है उसमें जो सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है और जो जूनियर अकाउंट्स असिस्टेंट कम टाइपिस्ट और सीनियर टाइम कीपर, इसकी जो है वो टाइपिंग स्किल टेस्ट होने वाली है। तो इसमें हम देखते हैं कि और जो लेवल 6 की स्टेशन मास्टर की वो कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होने वाली है। तो ये कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट जो है वो स्टेशन मास्टर और ट्रैफिक असिस्टेंट की पोस्ट के लिए होगी। इसमें कुल 5 प्रकार के टेस्ट होते हैं, जिसमें टेस्ट की संख्या या फिर सवालों की संख्या 165 होती है। मतलब एक बैटरी में आपके 33 क्वेश्चन होते हैं, जिसमें से आपको हर बैटरी में पास होना जरूरी हो जाता है। और जो उसके लिए जो मिलता है समय हल करने के लिए वो 48 मिनट का समय मिलता है कुल मिलाकर। जो इसमें टेस्ट होते हैं वो होते हैं आपके वर्गीकरण बुद्धि परीक्षण, मतलब क्लासिफिकेशन और इंटेलिजेंस टेस्ट की जो है वो परीक्षा ली जाती है। इसके बाद दूसरा होता है चयनात्मक परीक्षण और विषम संख्याओं का योग परीक्षण, जिसमें सेलेक्टिव अटेंशन और ऐड ऑफ ओड नंबर्स टेस्ट की जाती है। इसके बाद होती है आपकी जो शॉर्टेस्ट रूट है उसकी टेस्ट की जाती है। ये सारे क्वेश्चंस आपको टेस्ट के तौर पे मिल जाएंगे। वो अलग अलग जो रेलवे की जो साइट होती है उसमें आपको इसके जो है सैंपल पेपर दे दिए गए हैं, तो आप उसमें से निकाल लेंगे। और इसके बहुत सारे जो ऑनलाइन बहुत सारे टेस्ट सीरीज भी आती है उससे आप कर लेंगे, इसके आपकी तैयारी हो जाएगी। इसके साथ ही और दो जो हैं वो होते हैं निर्देश क्रम परीक्षण, मतलब इंफॉर्मेशन ऑर्डर टेस्ट, क्योंकि जो लगातार क्रम संख्या में क्या क्या आती है उस तरीके की जो टेस्ट होती है उसे ये कहते हैं इंफॉर्मेशन ऑर्डरिंग टेस्ट। इसके बाद होती है व्यक्तित्व और अभिरुचि परीक्षण, पर्सनालिटी एप्टीट्यूड टेस्ट। इसमें भी जो क्वेश्चन आते हैं वो लिमिटेड पीरियड में आते हैं, और जो एक क्वेश्चन का जो टेस्ट बैटरी एक जब बीत चुकी होती है वो दोबारा वापस आती नहीं है। इसीलिए आपको जो एक बैटरी टेस्ट है उसमें आपको ध्यान से बनाना है, ताकि आपको वो दोबारा नहीं मिलेगा। इसीलिए आपको एक ही बार में उसको अटेम्प्ट करना है। और इसमें ऐसा है कि नेगेटिव मार्क्स नहीं रहते हैं, इसीलिए आप देखेंगे और ध्यान से लगाएंगे, और जितने आपका सही होगा उससे ही आपका मेरिट लिस्ट के में आपका नाम आने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे। तो इसके साथ ही आपको जो मेडिकल स्टैंडर्ड है वो भी देख लेने हैं कि क्या क्या मेडिकल स्टैंडर्ड मांगा है। तो जो A2 कैटेगरी मांगा है वो आपका स्टेशन मास्टर के लिए मांगा है, और आपका ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए A2 कैटेगरी मांगा है। और जो C2 कैटेगरी है वो मेडिकल में वो मांगा है आपका जो लेवल 2 और लेवल 5 में जो बाकी बचे हुए हैं जिसका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उसके लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड वो C2 के मांगे गए हैं। तो अब जो दे हैं और जो सीबेट के लिए जो टेस्ट देने वाले हैं उनको एक परफॉर्मा वो मेडिकल का परफॉर्मा सर्टिफिकेट वो साइन करवा के जो आई स्पेशलिस्ट है उनसे कैंडिडेट को साइन करवा के लेके जाना होगा, ताकि आपको जब एग्ज़ाम होगा उससे पहले ही आपका कंफर्म रहेगा कि आपके पास जो आई विज़न जो सर्टिफिकेट है वो
आपके पास है, उसी के आधार पर आपको एग्ज़ाम में बैठने दिया जाएगा। इसमें आपको जाके एक सर्टिफाइड जो डॉक्टर आई स्पेशलिस्ट है उनके पास जाके आपको अपना आई विज़न का जो है वो सर्टिफिकेट बस बनवा लेना है। तो इसे लेकर आप जाएंगे और ये भी जो भी इसमें जो परफॉर्मेंस जो दिए हुए हैं उसे आप डॉक्टर के थ्रू भरवा लेंगे और उसके जो मोहर है वो लग जाएगी। उसके साथ ही आपका जो सर्टिफिकेट है वो मान्य हो जाएगा और आप आसानी से बिना किसी दिक्कत के आप एग्ज़ाम दे सकेंगे। तो यही था आज का जो नोटिस देना था मुझे। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा, इससे कुछ सहायता मिली होगी कि आपको जो तैयारी के साथ साथ जो मेडिकल लेके जानी है वो आई का उसे आप लेके ज़रूर जाएंगे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ताकि इस वीडियो के थ्रू बहुत से लोगों तक इसकी जानकारी मिल सके। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।